भाई की दुकान पे आइए, डिस्काउंट एक नंबर। तो आपको कैसा लगा ये बोट का? मेरे को ये एक नंबर। तो और हम ही इनको कवर दे रहे हैं ये साथ में मेरे ठीक मेरे है। को इसके साथ एक गिफ्ट मिला। ओके, तो हमारे कस्टमर को क्या रिव्यू देना चाहोगे आप? आप इस शॉप पे आइए, डिस्काउंट अच्छा पाएंगे।